में आमदीद आज की वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे कि मैथमेटिक्स के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने पेपर कंप्यूटर के ऊपर किस तरह देना है क्योंकि इसमें काफ़ी सारी जो नमेरिकल्स होते हैं उनको आप वर्ड के ऊपर तो सारे प्रॉपरली नहीं लिखे जा सकते उसके लिए सॉफ्टवेयर तो इस्तेमाल होता है उसका इस्तेमाल मैं थोड़ा सा सिखाता हूँ और बाकी चीज़ें आपको बताता हूँ उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिस तरह की मज़ीद वीडियो आप तक पहुँचती रहे तो मैथ के पेपर सॉल्व करने के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत होती है एक तो एम एस वर्ड इंस्टॉल होगा आपके जो जहाँ पे भी आप पेपर दे रहे होंगे वो आपके उस कैंपस में आपके सिस्टम के ऊपर ये सारी चीज़ें इंस्टॉल होती हैं एम एस वर्ड भी इंस्टॉल होगा और सेकेंड चीज़ जो होगी वो होगी मैथ टाइप सॉफ्टवेयर ये भी इंस्टॉल होगा वहाँ पे तो आपको इस चीज़ की फिक्र नहीं करनी कि वहाँ पे होगा या नहीं ये सारी चीज़ें इंस्टॉल होती हैं आपके सिस्टम में आपको आनी चाहिए इसलिए ज़रूरी है कि आप इसको प्रैक्टिस करें और पेपर से पहले आप सीख जाएँ कि आपने इन चीज़ों को किस तरह इस्तेमाल करना है तो दो चीज़ों के ऊपर अगर सिंपल इक्वेशन हो तो आप उसको एम एस वर्ड के ऊपर भी लिख सकते हैं क्योंकि एम एस वर्ड में भी मैथ टाइप ये लिखा होता है आखिर आखिर में देखें और ये यहाँ पे हमने इंस्टॉल किया हुआ एम एस ऑफिस टू थाउजेंड सेवन और जो हमने अपनी लैब में इंस्टॉल किया है वो भी एम एस टू थाउजेंड सेवन ही इंस्टॉल किया है तो यहाँ पे भी मैथ टाइप का ऑप्शन होता है अगर आप उसको उससे लिखना चाहें उसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इक्वेशंस आ जाती हैं इसलिए ज़रूरी है कि आप उसको पहले प्रैक्टिस करें घर में बैठ के बजाय के पेपर में जा कर ये सारी चीज़ें देखें और फिर वहाँ पर आपको ढूंढते हुए टाइम लग जाएगा और फिर टाइम भी वेस्ट होगा तो यहाँ पे ये सारे जैसे ही आप मैथ टैब बटन को क्लिक करते हैं मेन्यू में तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं और उसके बाद आपने हर एक चीज़ को अलग अलग करके देख लेना है कि हर फंक्शन जब आप उसको क्लिक करते हैं तो कौन सा सिंबल आता है इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा और अगर आप सिंपल लिखना चाहते हैं सारी चीज़ें तो आप सिंपल भी लिख सकते हैं यानी अगर आपको एम एस वर्ड में ये सारा चीज़ें लिखनी आ जाती हैं क्वेश्चन तो आप उसको एम एस वर्ड में लिख लीजिए और उसके बाद अगर आपको मैथ का आता है तो जो लाजमी आपको आना चाहिए तो फिर मैथ काफ यहाँ पे इंस्टॉल होता है आप सिस्टम में जो आप ऊपर भी आप पेपर दे रहे होंगे तो आपने वहां से मैथ टाइप ओपन करके उसको ऊपर चेक कर लेना है और फिर उसमें से पेपर आपने जो भी हल करना होता है जैसे वन प्लस मैं एक छोटा सा सिंपल लिखता यानी ये सारे जो बटन है ये सारे के सारे आपको की बोर्ड के ऊपर भी नजर आ जाते हैं यानी प्रैक्टिस सारी आपने की के ऊपर करनी है लेकिन जहां कहीं कुछ सिंबल की जरूरत तो होती है Equations लिखने के लिए वहाँ पे आपने यहाँ से जो ऑप्शन गिवन है आपको सारे उसमें से आपने उठा के यहाँ पे लिख लेने यहाँ पे आपको लिखना आना चाहिए और ये जो ऐसा नहीं है कि आप जस्ट एक वीडियो ये सीख जाएंगे इसके लिए ज़रूरी है कि आप इंस्टॉल करें अपने लैपटॉप में एम एस ऑफिस भी और उसके साथ आप मैथ टाइप भी आप डाउनलोड करके इंस्टॉल करें क्योंकि जिसके ऊपर जो पूरा वर्जन है वो तकरीबन तो 45 फाइव का होता है और वो एक महीने का ट्रायल वर्जन होता है यानी आप अगर एक महीना भी इंस्टॉल उसको कर लें तो हो जाता है उसके बाद फिर बहुत सारे और तरीक़ों से भी आप उसको मैथ टाइप को कर सकते हैं ढूंढो डाउनलोड करके क्रैक करके वो सौ तरीके होते हैं जो इन सॉफ्टवेयरों को चलाने के हैं मैथ टाइप इस तरह अगर आप लिखेंगे तो जो वेबसाइट आएगी ये इसकी है डब्ल्यू आर आई एस डॉट कॉम ये वेबसाइट है इसकी और यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं अब जब आपने क्वेश्चन करना होगा तो वो मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कि हमने एक छोटी सी क्वेश्चन जहाँ पे लिखी है और उसके बाद इसको मैंने मज़ीद एक्सपेंड किया तो यहाँ पे जितने भी ये ऑप्शन हैं नंबर्स हैं या डिजिट्स हैं वो सारे आप चेंज कर सकते हैं यानी जिसके ऊपर भी आपने चेंज करना है उसको को वहाँ आप उसको तो कसर लिख जाके चेंज कर सकते हैं ये देखें इस तरह भी आप कर सकते हैं यानी ये या या प्रैक्टिस आप करेंगे तो फिर ये सारी चीजें आपकी होंगी और उसके बाद जैसे जैसे भी आप जहाँ पे भी लिखना चाहते हैं वो तो आप वैसे ही लिखते जा सकते हैं यानी इसमें बहुत सारे सिंबल्स हैं ये सिंपल सिंपल हैं इसके अलावा इस वक्त जो शो हो, हो रहे हैं वो अल, अलजब्रा के हवाले से आपको सारे सिम्बल शो हो, हो रहे हैं अगर आप यहाँ पर डेरीवेटिव पे क्लिक करेंगे तो वो डेरिवेटिव के हिसाब से उसके सिंबल्स आ जाएंगे उसके बाद स्टेटिस्टिक्स है तो वो इस तरह आ जाएंगे मैट्रिक्स अगर आपने सॉल्व करने हैं तो यानी अगर आपने तो वो इस तरह आ जाएंगे अब इस तरह के भी क्वेश्चन आपको सॉल्व करने होते हैं जहाँ पे आपने यहाँ पे जो डिजिट हैं वो भी चेंज करने हैं और जो यहाँ पे नंबर ए बी सी डी होती है वो भी चेंज करनी है तो ये सारी चेंज कर सकते हैं आप आपको सामने कर देता हूँ कुछ भी आप इसमें से चेंज कर सकते हैं हर चीज़ यहाँ पे आपको अवेलेबल होगी मैट्रिक्स के बाद सेट्स भी हैं और सेट के बाद टिक्रोमेट्री है उसके बाद ज्योमेट्री है उसके बाद टैब्स हैं और टैब नाइन है ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है लेकिन उसके बाद और इसके बाद ऊपर जो आपको यहाँ पे सिंबल्स नज़र आते हैं इसमें एक एक बॉक्स के अंदर बहुत सारे सिंबल्स हैं अगर हम इसको यहाँ पे क्लिक करें मैं इसको नीचे ले जाता हूँ और इसको यहाँ क्लिक करें तो इसमें देखें कितने से अब इक्वल भी है ग्रेटर देन और लेस देन भी हैं मतलब बहुत सारे यहाँ पे आपको सिंबल्स नज़र आते हैं जो भी आपने यहाँ पे लगाना है एक दफ़ा आप प्रैक्टिस करेंगे उसको देखेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि आपने कौन सी चीज़ कहाँ पे ढूंढनी है और उसके बाद ये आप सारी चीज़ें चेक करेंगे और जहाँ जो भी लगाना है आपने तो वहाँ से आप उठा के यहाँ से लगा सकते हैं देखें यहाँ पर तो टोटल कोई बीस से पच्चीस के करीब बॉक्सेस हैं जिसके अंदर सिंबल बहुत सारे आपको नजर आएंगे इसकी प्रैक्टिस कीजिए जब आप यहाँ पे सॉल्व क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे तो फिर आपने इसको क्या करना है कंट्रोल uh, ए करना है कंट्रोल ए करने के बाद उसको कंट्रोल सी करेंगे और आपने फिर जो एम एस ऑफिस ओपन किया होगा एम एस वर्ड ओपन किया होगा आपने उसको जाके वहाँ पर पेस्ट करना है और पेस्ट जब कर लिया तो फिर यहाँ से उठा के आपने यहाँ से उठा के आपने इसको जो एग्ज़ाम्स का सॉफ्टवेयर होगा उसके अंदर जाके आपने पेस्ट किया है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत है कि आप इसकी प्रैक्टिस करें और प्रैक्टिस करने के बाद फिर आप उम्मीद है कि कोई किसी परेशानी के बिना आप ये पेपर सॉल्व कर लेंगे इसके अलावा आपको कैंपस में जो स्टाफ अवेलेबल होता है वो भी आपको गाइड कर देता है कि आपने ये सारी चीज़ें अगर आप क्वेश्चन लिख लेते हैं तो किस तरह आपने उसको पेस्ट करना है और किस तरह आपने उसको यहाँ पे जो कंप्यूटर का वी का अपना एग्जाम सॉफ्टवेयर होगा उसके अंदर आपने कहाँ से लाना है तो आपको ये याद रखिएगा कि डायरेक्ट जो है ना वी के एग्ज़ाम के अंदर सॉफ्टवेयर के अंदर आप मैथ के जो क्वेश्चन हैं वो सॉल्व नहीं कर सकते आप वहाँ जस्ट जो कीबोर्ड के साथ आप चीज़ें सा, लिख सकते हैं वो आप कर सकते हैं जैसे इस तरह अगर आप कुछ लिखना चाहें तो वो लिख सकते हैं लेकिन जो इस तरह के क्वेश्चंस हैं इसमें काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेटेड सिंबल इस्तेमाल होते हैं अगर आपने वो लिखने हैं तो फिर आपने आपको मैथ टाइप इस्तेमाल करना पड़ेगा और मैथ टाइप इस्तेमाल करने के बाद वहाँ से जो कॉपी करेंगे आप अपना क्वेश्चन और वर्ड में आएंगे और वर्ड में आने के बाद फिर आप उसको करेंगे यहाँ से उठाएंगे और वहाँ पे जाके पेस्ट कर देंगे सॉफ्टवेयर के अंदर जहाँ पे आपने क्वेश्चन टाइप करना यहाँ देखें सबसे पहले मैंने क्या किया नंबर एक पे मैथ टाइप के अंदर लिखा यहाँ से कॉपी करके मैंने इसको एम एस वर्ड में पेस्ट किया और वहां से उठा के फिर मैंने इसको एग्जाम सॉफ्टवेयर में लाके पेस्ट कर दिया तो बिल्कुल सेम एज यहाँ पे सारी चीजें आ गई हैं और अब देखें एक चीज नोट करने की है अगर यहाँ पे आपको लग रहा है कि जैसे यहाँ पे वन लिखा हुआ है शुरू में इस क्वेश्चन में तो अगर वन लिखा हुआ है और आपने इसको अब यहाँ पे थ्री होना चाहिए था तो याद रखें ये यहाँ पे इस बॉक्स के अंदर जहां पे ये आपको नजर आ रहा है वहां पे आप इसको करेक्ट नहीं कर सकते ना हाईलाइट कर सकते हैं और ना ही आप इसको एम एस वर्ड में लिखा हुआ जो इमेज होगा उसके अंदर क्रैक्ट कर सकते हैं आपको अगर क्रेक्ट करना है तो फिर आपको यहाँ पे मैथ टाइप में आना पड़ेगा और मैथ टाइप में आके फिर आप यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे और फिर क्या करेंगे कि आपने जब इसको एडिट कर लिया फिर इसको कंट्रोल ए करें कंट्रोल सी करें और फिर आके उसको एग्जाम सॉफ्टवेयर के अंदर पुराना हम डिलीट कर देते हैं और नए वाला यहाँ पे कंट्रोल वी के साथ पेश कर देते हैं तो ये यहाँ पे आ जाएगा इसको भी डिलीट करेंगे और जो नई फाइल है वो आएगी यहाँ पे उसको यहाँ पे लेके आते हैं ये आ गई थ्री के साथ जो हमने चेंज किया था और फिर यहाँ से इसको हम उठाएंगे और कंट्रोल सी के साथ इसको हम यहाँ पे ला के पेस्ट कर देंगे यहाँ पे देखें बाज़ा का ये इस तरह शो हो जाता है तो यहाँ पे कोई मसला नहीं है आपने क्वेश्चन को इसी तरह पेस्ट कर देना है और बाज़ा का ऐसे भी होता है कि आपको अगर ये इमेज इस तरह बन जाए सही तरह, तरह शो ना हो तो फिर आपने इसको पेंट में जा के कर देना होता है पेंट ओपन करेंगे और पेंट में जाके इसको पेस्ट कर देंगे यहाँ देखें आ गया और फिर आपने इसको क्या करना है क्रॉप कर लेना है क्रॉप करना है इतना सा कंट्रोल एक्स और फिर इसको जाके पेस्ट कर देना है वर्ड में अब ये इमेज आ गया है ठीक है अब यहां से इसको कंट्रोल सी करेंगे और कंट्रोल वी करके यहाँ आके इसको कंट्रोल वी कर लेंगे देखें यहाँ पे अब बिल्कुल सही शो हो रहा है तो ये तरीका होता है आपको यानी कि आपने मैथ टाइप में लिखना है सबसे पहले कोशिश करें कि आप एम एस वर्ड में अगर लिख सकते हैं तो उसमें लिखें लेकिन अगर ऐसा क्वेश्चन है आपको मैथ टाइप में लिखना है तो वो मैथ टाइप में लिखें और मैथ टाइप से में लिखने के बाद उसको आप सारे को सिलेक्ट करके कॉपी करके आपने फिर एम एस वर्ड में आके उसको पेस्ट कर देना है एम एस वर्ड में पेस्ट करने के बाद फिर यहाँ से आपने इसको उठा के कॉपी करना है वी का सॉफ्टवेयर होगा उसके अंदर तो इस तरह ये सिंपल सा प्रोसेस होता है करने का अगर ये इस तरह इमेज शो हो जाए ये डॉट सा बन जाए तो फिर क्या करना है आपने फिर पेंट में चले जाना है पेंट में जाके उसको आपने पेस्ट कर देना है उसको क्रॉप करके और फिर यहाँ से उठा के वर्ड में और वर्ड से उठा के फिर वहाँ पे तो उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें समझ आ गई होंगी तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में अल्लाह हाफिज़